हेलो गाइस, का स्वागत है मेरे नए व्लॉग में। तो अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ कालीबेल विलेज से थोड़ा सा आगे, और हम जा रहे हैं कोसमाल वाटरफॉल देखने के लिए। और आज का वेदर बहुत ही अच्छा है, तो हम निकल गए सुबह सुबह घर से। आज का वेदर चेक करें गाइस, ये देखो क्या ही सुंदर नज़ारा है आज। तो अभी हम चलते हैं आगे की ओर। चलिए। ये हम पहुँचे अभी कोसमाल विलेज के पास। अरे गांव के घर है, वही पुरानी। तो ये वो जगह है जहाँ से आप बिगू वाटरफॉल जा सकते हैं। पर हम लोग अभी आगे जा रहे हैं, शिव टेम्पल जाएंगे, बाद में वाटरफॉल पे जाएंगे।
अभी पहुंच गए हैं यहाँ पे शिव टेम्पल के पास। ये यहाँ पे ऊपर है शिव टेम्पल। और ये घाट से हमने गाड़ी उतारी, ब्रेक ही नहीं लग रहा था। हमको यहाँ पे गाड़ी खड़ी करनी थी, तो वहाँ जाके इससे पहले भी मैं यहाँ पे एक बार आया हूँ, लेकिन तब श्रावण का सोमवार था तो बहुत भीड़ थी। आज की अच्छी बात यह है कि आज यहाँ पे कोई नहीं है, पूरा खाली है। देखिए जैसे ही हमने शूट ख़त्म किया, ये सब पब्लिक आ गई यहाँ पे। आज नसीब थोड़ा तो अच्छा है कि ये हमारा शूट ख़त्म होने के बाद यहाँ पे आए। यहाँ पे एक पुराना हनुमान जी का मंदिर भी है। अभी बारिश नहीं हो रही आज, तो हम गाड़ी नीचे तक ले जा रहे हैं, वरना यहाँ से पैदल ही जाना पड़ता है। और आज वीकडे है तो कोई है भी नहीं हमारे अलावा यहाँ पे। बस बस आ गए हैं और आज ज़्यादा लोग भी नहीं है। गाड़ी हमने ऊपर रख दी है और भी आगे जा रहे हैं। वो पुल से थोड़ा सा आगे सीधा चल के आने के बाद ये सब नीचे उतर के जाना पड़ता है। काफ़ी नीचे है वाटरफॉल। रास्ता बहुत ही ख़राब है यहाँ का, पूरा यहाँ से पानी गया है बह के। उतरते टाइम तो आराम से उतर जाएंगे, लेकिन चढ़ते समय थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है।